हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे क्लैटर साउंड को हिंदी में क्या कहते हैं या फिर मीनिंग ऑफ क्लैटर साउंड इन हिंदी। तो इसका हिंदी मतलब है खड़खड़ाहट की आवाज़, टकराने की ध्वनि, छनछनाहट, तेज शोर या फिर वस्तुओं की आवाज़। यानी कि इसका मतलब है जो कठोर चीज़ें आपस में टकराने से होती है जो आवाज़, उसे हम क्लैटर साउंड कहते हैं। तो आइए फिर एग्जाम्पल से और अच्छे से जान लेते हैं। द क्लैटर साउंड वॉज लाउड, यानी खड़खड़ाहट की आवाज़ बहुत तेज़ थी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।